हरा भरा है ना सब तरफ। इधर ऊपर वाला खेत में घास नहीं है, नीचे में थोड़ा थोड़ा है घास। एक लाइन में पूरा थोड़ा सा यहाँ का धान छोटका छोटका लग रहा है। बीड़ा छोटका था करे, बीड़ा छोटका था करे इधर का। यहाँ भी थोड़ा थोड़ा घास है सूखल में। यहाँ पानी कैसे सो गया रे बाबा, बोहा गया का? यहाँ पनिया कैसे सूखा? पूरा काटल है। अरे इसको घेरना पड़ेगा। नहीं घोर रखे थे, कैसे बोहा गया लगता है, ज़्यादा बाढ़ आया होगा, सूखा गया नहीं। अच्छा ठीक है, इसको घोर रखते हैं। तो घास देखते हैं बड़ा बड़ा। धान तो ठीक है, अभी तक कोई रोग नहीं लगा है, ना पीलापन ना कीड़ा। रोग लगा दिए थे। सब में पानी है, ऊपरे वाला में पूरा बुहा गया लगता है, घेरल था बोला। अब घास समेटे देंगे। ये सब में कम हो घास ना। यहाँ तो बिना माय दिले इतना बड़का बड़का बाढ़ गया धान की, क्या कहें, बहुत बड़ा बड़ा हो गया धान। घास कम है, छोटका घास है, तनी तनी को है। का होले लक्ष्मी कर रही है दवाई देवल धान कैसा है, थोड़ा देख लेते हैं। डुड़का का रे, अरे निकावल है खेतवा, इसलिए यहाँ का बढ़िया धान दिख रहा है। तो देखिए, अरे बाप, ही दवाई घास मारे वाला दवाई देवे के बावजूद इतना घास का फायदा। दवाई देवल कर झूठो कर 300-400 रुपया बर्बाद। ठीके कर लिए हम, धान में घास नहीं देली, इकर तो कमे है हमारे घास। सॉरी, धान में दवाई नहीं देली घास मारे वाला, से कहे जात रही। यहाँ तो दवाई देवल है घास मारे वाला, फिर भी दलदलाए के घास। ये के शंभू कर खेत अहिने के हमार खेत। घास तो है लेकिन घास धराइक नियर है, निकायक में ठीके लगी। हाँ, तो ये आज हम लोग का खेत का पूरा मुआयना करके आ गए। देखो इधर पूरा खेत का नज़ारा है, चारों तरफ मट्टी मट्टी मट्टी, इधर भाटा। और धान बढ़िया है, अभी तक कोई रोग नहीं लगा है। खाली एक बार घास निकवा देने के बाद धान का जो ग्रोथ है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ना शुरू हो जाएगा। चलिए तो वीडियो को यहीं पर लास्ट करते हैं। धन्यवाद।